बंदर खाएगा हिरण का मांस, शेर खाएगा लंबा लंबा गन्ना, हाथी खाएगा केला। अरे अभिजीत, तुमने तो ये गलत कर दिया, रुको मैं ठीक करता हूँ। शेर खाएगा केला, बंदर खाएगा लंबा लंबा गन्ना और हाथी खाएगा हिरण का मांस। अरे तुम दोनों पागल हो, तुमने गलत करा है। रुको, मैं सही करता हूँ। दोस्तों, लेकिन सही करने से पहले अगर आप लोग भी CID देखते हो तो कमेंट में CID लिखे और चैनल को सब्सक्राइब करें। शेर खाएगा हिरण का मांस, बंदर खाएगा केला, हाथी खाएगा लंबा लंबा गन्ना